अगर आप भी रियलमी का फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो आपको एक बात ज़रूर पता होगा कि म्यूज़िक में जाकर एक सेटिंग है जिसको ऑन करने के बाद आपके ईयरफोन में गाना सुनने का जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा चेंज हो जाता है। लेकिन कुछ लोगों को वो सेटिंग करने नहीं आती। कई लोगों का कमेंट आता है कि भाई हम लोग इसे सेटिंग तो करते हैं लेकिन वो जो बेस का आनंद है वो हमको नहीं मिल पाता। तो भाई मैंने इस टाइम पे लगा रखा है रियलमी बड्स 2, जो मैं आपको अभी दिखा तो नहीं सकता, लेकिन मैंने वो लगा रखा है। और अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि आखिर आपको सेटिंग करनी क्या है। तो आप सेटिंग में जाएंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन में सबसे नीचे आपको रियल साउंड टेक्नोलॉजी मिलेगा। तो इसको जो है आप कस्टम में ले आइए, जहाँ से आप खुद सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने ये सिलेक्ट किया हुआ है। पहला वाला होना चाहिए आपका 4 dB, तीसरा 3 dB, चौथा 3 dB, और जो आपका फोर्थ है वो होना चाहिए 0 dB, और फिर 4, 4 और 2। ये जो लास्ट के 3 है ये माइनस में होने चाहिए। और अब मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ उस गाने की क्वालिटी, तो आप आनंद लीजिए ये दुख भरा सैड सॉन्ग। कैसे हुआ तू इतना जरूरी, कैसे हुआ, कैसे हुआ, कैसे हुआ। तो अगर आपने अपने ईयरफोन लगा रखा है तो आपको आवाज़ बहुत ही मस्त आएगी। मैंने ये सेटिंग बहुत दिन ट्राई करने के बाद जाके मैंने ये सेटिंग किया है। और आप स्क्रीनशॉट लेकर भी या फिर याद करके भी अपना सेट कर सकते हैं सेटिंग में। और यकीन मानिए मैं रियलमी बड्स 2 में सुन रहा हूँ और लिरिक्स का तो पता नहीं मुझे, लेकिन इस ईयरफोन में एकदम मस्त क्वालिटी, मतलब बेस के लिए जाना जाता है लीड, और ये बेस भर देता है बिल्कुल। बस आपको कान में सही से लगाना होगा ईयरफोन।